ಶ್ರೀ ಕೃಷ್ಣ ಶ್ರೀ ಕೃಷ್ಣ ಶ್ರೀ ಕೃಷ್ಣ ಶ್ರೀ ಕೃಷ್ಣ ಗುರುರ್ಬ್ರಹ್ಮ ಗುರುರ್ವಿಷ್ಣು ಗುರುರ್ದೇವೋ ಮಹೇಶ್ವರ ಗುರು ಸಾಕ್ಷಾತ್ ಪರಂ ಬ್ರಹ್ಮ ತಸ್ಮೈ ಶ್ರೀ ಗುರವೇ ನಮಃ ತಸ್ಮೈ ಶ್ರೀ ಗುರವೇ ನಮಃ ಇತಿ ಗುರುವಚನ ಶ್ರುತಿ ಪ್ರಮಾಣಾತ್ ಪರಂ ಅವಗಮ್ಯ ಸ ತತ್ವಂ ಆತ್ಮಯುಕ್ತ್ಯಾ ಪ್ರಶಮಿತ ಕರಣ ಸಮಾಹಿತಾತ್ಮ ಕ್ವಚಿತ್ ಅಚಲಾಕೃತಿ ಆತ್ಮನಿಷ್ಠೋ ಅಭೂತ 479 ವರ್ಷೆ ಸುನ್ನೆ ಕೆ ಬಾದ್ ಯಹ ಶಿಷ್ಯ ಗುರು ಕೆ ವಚನ್ ಶಾಸ್ತ್ರೋ ಕೆ ಪ್ರಮಾಣ ಪರ್ ಆಧಾರಿತ್ ಅಪ್ನೆ ತತ್ವ ಕೋ ಸ್ವರೂಪ ಕೋ ಯೋಗ್ಯ ಪ್ರಕಾರ ಕೆ ತರ್ಕ ಕೋ ಲಗಾನೆ ಕೆ ಬಾದ್ ಅಪ್ನೆ ಸ್ವರೂಪ ಕೋ ಪಹಚಾನ್ ಲಿಯಾ ಔರ್ ಉಸ್ಕೆ ದ್ವಾರಾ ಪ್ರಶಮಿತ ಕರ್ಣ ಅಬ್ ಉಸ್ಕಾ ಮನ್ ಶಾಂತ ಹೋ ಗಯಾ ಮನ್ ಶಾಂತ ಹೋ ಗಯಾ ಮಾನೆ ಅಬ್ ಇಸ್ಕೋ ಕೋಯಿ ಪ್ರಶ್ನ ನಹೀ ಬಚೆ ಕುಚ್ ಕರ್ನಾ ಹೈ ಕುಚ್ ನಹೀ ಕರ್ನಾ ಹೈ ಸಬ್ ಕುಚ್ ಶಾಂತ ಹೋ ಗಯಾ ಔರ್ ಇಸಿಲಿಯೆ ಕಂಚಿತ್ ಕಾಲಂ ಸಮಾಧಾಯ ಪರೇ ಬ್ರಹ್ಮಣಿ ಮಾನಸಂ ವಿತ್ಥಾಯ ಪರಮಾನಂದಾತ್ ಇದಂ ವಚನ ಬ್ರವೀತ್ ಔರ್ ಫಿರ್ ಕುಚ್ ಸಮಯ ತಕ್ ವೋ ಸಮಾಧಿ ಮೇ ರಹಾ ದೇಖೋ ಸಮಾಧಿ ಕಾ ತಾತ್ಪರ್ಯ ಹೈ ಜೋ ಕಾಲ ಪ್ರಧಾನ ಹೋತಿ ಹೈ ವೋ ಸಮಾಧಿ ಹೈ ಜೋ ದೇಶ ಪ್ರಧಾನ ಹೈ ವಹ ಧಾರಣಾ ಹೈ ಔರ್ ಜೋ ವಸ್ತು ಪ್ರಧಾನ ಹೈ ವಹ ಧ್ಯಾನ ಹೈ ತೋ ಹಮಾರೆ ಮನ್ ಕೋ ಹಮಕೋ ತೀನ್ ಪ್ರಕಾರ ಸೆ ನಿಯಂತ್ರಣ ಮೇ ಲಾನಾ ಪಡ್ತಾ ಹೈ ದೇಶ ಕೆ ದೃಷ್ಟಿ ಸೆ ವಸ್ತು ಕೆ ದೃಷ್ಟಿ ಸೆ ಔರ್ ಕಾಲ ಕೆ ದೃಷ್ಟಿ ಸೆ ಹಮಾರಾ ಮನ್ ದೇಶ ಮೇ ಭಟಕ್ತಾ ಹೈ ಯಹಾಂ ಬೈಠೆ ಹೈ ಔರ್ ಚಲೆ ಗಯೆ ಘರ್ ದೂಧ ರಖಾ ತಾ ಗ್ಯಾಸ್ ಪರ್ ಪತಾ ನೀ ಬಂದ್ ಕಿಯಾ ತಾ ಕಿ ನಹೀ ಪಹುಂಚ ಗಯೆ ಯಹಾಂ ತೋ ಫಿರ್ ಹಮಾರಾ ಮನ್ ವಸ್ತು ಮೇ ಭಟಕ್ತಾ ಹೈ ಕಿಸಿ ವಸ್ತು ಕೋ ದೇಖಾ ಉಸ್ಕಿ ಯಾದ ಆ ಗಯಿ ಯಾ ಉಸ್ ವಸ್ತು ಕೋ ದೇಖರ್ ಕೆ ಕಿಸಿ ಅನ್ಯ ಕಿ ಯಾದ ಆ ಗಯಿ ತೋ ಮನ್ ದೇಶ ಮೇ ಭಟಕ್ತಾ ಹೈ ವಸ್ತು ಮೇ ಭಟಕ್ತಾ ಹೈ ಔರ್ ತೀಸರಾ ಕಾಲ ಮೇ ಭಟಕ್ತಾ ಹೈ ಕಿ ಉಸ್ ಸಮಯ ಐಸಾ ಥಾ ಆಜ್ ಕೆ ಸಮಯ ಐಸಾ ನಹೀ ಹೈ ಕಲ್ ಮುಜೆ ಏಕ್ ವ್ಯಕ್ತಿ ಬತಾ ರಹಾ ಥಾ ಬೋಲೆ ಸ್ವಾಮಿ ಜಿ ಆಪ್ಕಿ ಉಮರ್ ಕಿತ್ನಿ ಹೈ ಮೇನೆ ತುಮಕೋ ಕ್ಯಾ ಫರ್ಕ್ ಪಡ್ತಾ ಹೈ ಬೋಲೆ ನೀ ಮುಜೆ ಇಸ್ಲಿಯೆ ಪೂಛನಾ ಹೈ ಕ್ಯಾ ಆಪ್ನೆ ಪಹಲೆ ಜಮಾನೆ ಮೇ ಡಬ್ಬು ಪೈಸಾ ಹೋತಾ ಥಾ ದೇಖಾ ಥಾ ಕ್ಯಾ ದೇಖೋ ಅಬ್ ಉಸ್ಕೋ ಡಬ್ಬು ಪೈಸೆ ಕಿ ಕ್ಯಾ ಯಾದ ಹೈ ಭಗವಾನ್ ಜಾನೆ ಭೀ ಮುಜೆ ದೇಖ್ ಕೆ ಇತ್ನೆ ಡಬ್ಬು ಸೋಚಾ ದೇಖೋ ತೋ ಮನುಷ್ಯ ಕಾ ಮನ್ ದೇಶ ಮೇ ಕಾಲ ಮೇ ಔರ್ ವಸ್ತು ಮೇ ಭಟಕ್ತಾ ಹೈ ಯೆ ತೀನೋ ಪರ್ ಏಕತ್ರಿತ ಸಂಯಮ ಜಬ್ ಹೋ ಜಾತಾ ಹೈ ತಬ್ ಉಸ್ಕೋ ಸಂಯಮಿತ ಮನ್ ಕಹತೆ ಹೈ ಮಾನೆ ಹಮಾರಾ ಮನ್ ಏಕ ಹೀ ದೇಶ ಮೇ ಹೈ ಹೃದಯ ದೇಶ ಮೇ ಔರ್ ಏಕ ಹೀ ವಸ್ತು ಪರ್ ಹೈ ಸಬ್ಕೆ ಅಭಾವ ಕೋ ಹೀ ವಸ್ತು ಬನಾ ಲಿಯಾ ಔರ್ ಲಂಬೆ ಸಮಯ ತಕ್ ಹೈ ತೋ ಹೃದಯ ಮೇ ರಖಾ ಧಾರಣಾ ಅಭಾವ ಕೋ ವಿಷಯ ಬನಾಯಾ ಧ್ಯಾನ ಔರ್ ಲಂಬೆ ಸಮಯ ತಕ್ ಉಸ್ ಸ್ಥಿತಿ ಮೇ ರಖಾ ಸಮಾಧಿ ತೋ ಯಹ ಜೋ ಧಾರಣಾ ಧ್ಯಾನ ಸಮಾಧಿ ಹೈ ಇಸ್ಕೋ ಕಹತೆ ಹೈ ಕಂಚಿತ್ ಕಾಲಂ ಸಮಾಧಾಯ ಪರೇ ಬ್ರಹ್ಮಣಿ ಮಾನಸಂ ಫಿರ್ ಉಸ್ನೆ ಕುಚ ಸಮಯ ತಕ್ ಕೆ ಅಪ್ನೆ ಮನ್ ಕೋ ಇಸ್ ಪ್ರಕಾರ ಸೆ ಸಂಯಮಿತ ಕರ್ ಲಿಯಾ ಪರಮಾತ್ಮಾ ಮೇ ಔರ್ ವಿತ್ಥಾಯ ಔರ್ ಜಬ್ ವೋ ಉಸ್ ಸ್ಥಿತಿ ಸೆ ಉಠಾ ಪರಮಾನಂದಾತ್ ಔರ್ ಇತನಾ ಮಸ್ತ ಹೋ ಗಯಾ ತೋ ಉಸ್ನೆ ಯೇ ಕಹಾ ಕ್ಯಾ ಕಹಾ ಬುದ್ಧಿರ್ ವಿನಿಷ್ಠಾ ಗಲಿತಾ ಪ್ರವೃತ್ತಿ ಬ್ರಹ್ಮಾತ್ಮನೋರ್ ಏಕತಯಾಧಿಗತ್ಯ ಇದಂ ನ ಜಾನೇಪ್ಯನಿದಂ ನ ಜಾನೇ ಕಿಂ ವಾ ಕಿಯದ್ವಾ ಸುಖಮತ್ಯಪಾರಂ ಬುದ್ಧಿರ್ ವಿನಷ್ಟಾ ಲಾಜಿಕ್ ಗಾನ್ ಮನುಷ್ಯ ಕೋ ದುಃಖಿ ಕರ್ನೆ ಕೆ ಲಿಯೆ ಭಗವಾನ್ ನೆ ಏಕ್ ಬುದ್ಧಿ ನಾಮ ಕಿ ವಸ್ತು ದೇ ದಿ ಹೈ ಔರ್ ಯೇ ಬುದ್ಧಿ ಜೋ ಹೈ ಲಾಜಿಕ್ ಮೇ ಫಸಿ ರಹತಿ ಹೈ
तो बुद्धिर विनिष्ठा किसका कोई कार्य नहीं कार्य नहीं, गलिता प्रवृत्ति, इसीलिए ना कुछ लेना है ना कुछ देना है। देखो ये जो गुड़ी गुड़ी होने का रोग है ना, ये सबसे बुरा रोग है। देखो दुनिया का भला करना, अपना सत्यानाश कर लो पहले। तो गलिता ब्रह्मात्मनो एकतयाधिगत्या, क्योंकि अब हमने अपने स्वरूप को पहचान लिया है। ब्रह्म आत्मना एक अधिगत्या, अधिगम जानना, हमने अपने आप को ब्रह्म स्वरूप से पहचान लिया है। इसीलिए इदम न जाने अपि अनिदम न जाने, इसीलिए मेरे लिए इदम और अनिदम माने मैं और तू, मैं और वो, ज्ञाता और ज्ञेय, दृष्टा और दृश्य, ये सब का सब खत्म हो गया। किम वा कियत वाम सुखमस्य पारम। देखो इस प्रकार से अब इस ज्ञान को कैसे बताए, कौन सा सुख है ये, इसका कोई पार नहीं है। वाचा वक्तुम शेषमेव मनसा मन्तुम न वा शक्यते स्वानन्दामृत पूर पूरित पर ब्रह्मांबुधेर वैभवम अम्भो राशि विशीर्ण वार्षिक शिला भावम भजन मे मनहाम यस्याम शांशलवे विलीन मधुना नानंदत्म आनंदात्मना निर्वृतम। वाचा वक्तुम अशक्यमेव मनसा, वाणी इस अनुभूति को बोल नहीं सकती। साधु संत लोग इसके बारे में एक उदाहरण देते हैं, जैसे गूंगे का स्वाद, जो आदमी गूंगा होता है बोल नहीं सकता, उसको आपने कोई नमकीन खाने को दिया और पूछा भाई कैसे है, उसके बाद उसको कोई खराब खाने को दे दिया, अच्छी टेस्ट नहीं है, कैसा है, फिर बढ़िया खाने को दिया, कोई मिठाई दे दी, वो खाने के बाद वही चीज, क्योंकि उसको अनुभव है लेकिन बोल नहीं सकता। ये तो वाचो निवर्तन्ते अप्राप्य मनसास, इसीलिए वाचम वक्तुम अशक्यमेव मनसा मन्तुम न वा शक्यते, और मन के द्वारा भी कोई इसको हम अनुभव नहीं कर सकते। ध्यान से सुनना, मन केवल दो अनुभूतियों को ग्रहण करता है, एक सुख और दूसरा दुख। देखो सक्सेस और फेल्योर ये बुद्धि का क्षेत्र है, सुख और दुख इन्हीं को मन ग्रहण करता है। तो यह सुख दुख के परे है, इसीलिए मन्तुम न वा शक्यते स्वानंदामृत पूर पूरित पर ब्रह्मबुधेर वैभवम। कारण यही है कि हमने अपने स्वरूप का आनंद का जो समुद्र है उसका वैभव कौन बोल सकता है, क्योंकि व्यक्ति अनुभूतियों को हमेशा कंपैरिजन के साथ बताता है। एक बार की बात है, बहुत पुरानी, और वहां एक पंडित जी रामायण की कथा कह रहे थे। एक छोटा सा गांव, गरीब बेचारा पंडित जी, जिसने कभी कार में भी जो बैठा नहीं था, ऐसा दरिद्री पंडित जी, अब वो रामायण की कथा कर रहा है और वो बताता है, जब भगवान राम को वनवास जाने का समय आया तो उस समय सीता जी ने भी उनके साथ जाने का निर्णय ले लिया। राम जी ने तो अपने सब आभूषण उतार करके वलकल पहन लिए, सीता जी ने भी अपनी साड़ी, मालूम है 125 की साड़ी, अब उसके जीवन में 125 सबसे ज्यादा कीमत है। देखो ही कैन नॉट थिंक बिग, इसीलिए हम जो आनंद सोचते हैं वही, खूब भूख लगी हो अच्छा खाना मिले तो कैसा आनंद होता है वैसा, या बहुत ठंड हो और गर्मी मिल जाए तो कैसे लगता है वैसा आनंद, माने हमारा जो अनुभव है उसको किसी के साथ कंपेयर करके हम बोलते हैं। यहां कहते हैं स्वानंद अमृत पूर पूरित ब्रह्म अम्बुधेर वैभवम। हमने आपको एक कहानी बताई थी इसके बारे में, मछली और एक कुएं का मेंढक, उसकी कहानी।
कुएं का मेंढक कभी समझ नहीं सकता कि समुद्र की गहराई चौड़ाई कितनी है, कभी नहीं समझ सकता। और जब ये मेंढक निकला अपने कुएं से और उस मछली के साथ समुद्र में गया, तो उस समय वो क्या कहेगा, कैसा है, कितना है, केवल चुप बैठेगा। जो इंद्रिय मन बुद्धि से किसी वस्तु को ग्रहण करना चाहते हैं वो हमेशा परिच्छिन्न होता है। परिपूर्ण का दर्शन इंद्रिय मन बुद्धि के माध्यम से नहीं हो सकता। इसीलिए यस्य अंश अंश लवे विलीन मधुना, क्योंकि ये सभी का सभी वैसे ही गायब हो गया जैसे एक बर्फ का टुकड़ा समुद्र गिरे तो समुद्र में गिरने के पश्चात धीरे धीरे गायब हो जाता है, वैसे ही मेरा मन इस ब्रह्मानंद में अपने आप विलीन हो गया। इसीलिए मैं ना कुछ बोलना चाहता हूं ना सोचना चाहता हूं। आगे कहते हैं क्वगतम केन वानीतम कुत्र लीनम इदम जगत अधुनैव मया दृष्टम नास्ति किम महदद्भुतम। अरे यार, कहां गया ये दुनिया और किसने ले लिया है और कहां गायब हो गई ये दुनिया, अभी अभी तो मैंने देखी थी। देखो, माने जो दुनिया पहले हमको सुख दुख देती थी, अब ये दुनिया का सुख दुख देना हमेशा के लिए गायब हो गया, क्योंकि हम अपने स्वरूप में निष्ठावान हो गए। ये जगत केवल प्रतीति मात्र है, प्रतीति को लेकर के कभी भी प्रभाव नहीं होता। किम हेयम किम उपादेयम किम अन्यत किम विलक्षणम अखंडानंद पीयूष पूर्णे ब्रह्म महार्णवे। और इस अनंत आनंद के सागर में किम हेयम किम उपादेयम, किसका त्याग करोगे, किसको पकड़ोगे, ये सिद्धांत की बात है, ध्यान से समझ लेना। जिसका त्याग हो सकता है वह हम नहीं। यदि त्याग नहीं हो सकता तो उसकी प्राप्ति भी नहीं हो सकती। इसीलिए अहेयम अनुपादेयम, उपादेय माने प्राप्त करना, अनुपादेय माने प्राप्त नहीं करना। तो जो वस्तु का कभी हमको कभी हानि भी नहीं हुई तो लाभ भी नहीं होगा, ध्यान से सुनना। जिसका त्याग नहीं हो सकता उसका उसकी प्राप्ति भी नहीं हो सकती। ये सिद्धांत यदि है तो साधना क्या करोगे, ना हमको कुछ चाहिए ना कुछ हमको त्यागना है। इस चीज को भक्ति के सिद्धांत में भगवान श्री कृष्ण कहते हैं अनन्या चिंतयन्तो माम ये जना परियुपासते तेषां नित्याभियुक्तानां योगक्षेमं वहाम्यहम्। योग और क्षेम, योग माने जो नहीं है उसके प्राप्ति की इच्छा या उसको पूरा करना, क्षेम माने जो है उसको बचाना। भगवान कहते तुम्हारे लिए जो आवश्यक है वो मैं देख लूंगा और तुम्हारे में जो प्रोटेक्ट करना है वो मैं प्रोटेक्ट करूंगा। यही तो परमात्मा की उपलब्धि है। यदि हमारा जीवन हम देखें तो पूरे जीवन में क्या कर रहे हैं, ये मिल जाए ये मिल जाए ये मिल जाए, और जो मिला है वो बचा के रखे बचा के रखे बचा के रखे। देखो, इसीलिए संतो अहेयम अनुपादेयम, ये एक एक जो शब्द है ना इसके साथ ही ध्यान हो जाता है, करना नहीं पड़ता। अहेयम, जिसका त्याग नहीं हो सकता। अब देखो किसका त्याग नहीं हो सकता, जागृत स्वप्न सुषुप्ति समाधि और ये चार पुरुष, इन सब का त्याग होता है। लेकिन इन चारों का जो अधिष्ठान है, जागृत जगत, जागृत अनुभूति, जागृत पुरुष, वैसे ही अन्य तीन, इन सब का जो अधिष्ठान है उसका कभी त्याग हो ही नहीं सकता। जागृत पुरुष का अभाव है स्वप्न इत्यादि में, स्वप्न पुरुष का अभाव है, लेकिन एक ऐसी वस्तु है जिसका कभी अभाव होता ही नहीं, यह जो अत्याज्य वस्तु है उसको मैंने प्राप्त कर लिया,
इसीलिए किम हेयम किम उपादेयम किमद्य विलक्षणम, और अन्य क्या है, मेरे से अन्य कुछ भी नहीं है, सब कुछ मैं मात्र हूं। देखो पानी की दृष्टि से देखो तो ना समुद्र है ना लहरें है, ना भाप है ना बर्फ है, ना नदी है ना सरोवर है, ना दव बिंदु है ना कोहरा है, केवल पानी मात्र है। यह जो एक तत्व में निष्ठावान है वो कहता है अखंडानंद पीयूष पूर्ण ब्रह्म महार्णवे, मैं इस अखंडानंद ब्रह्म में जो पूर्ण महाअर्णव महान समुद्र में मैं एक हो गया हूं। इसीलिए रियलाइजेशन के बाद कोई बड़ी नहीं बचा रहता, ओ ये तो रियलाइज महात्मा है, हम सर्टिफिकेट दे रहे। देखो इन रियलाइजेशन नो बड़ी इज लेफ्ट। देखो एक बार हम किसी के यहां गए, उनका छोटा सा बच्चा सो रहा था, तो मैं गया उनके वो पालने के पास और उसके साथ मैं कुछ बोलने ही वाला था, उसको जगाने वाला, बहुत प्यारा बच्चा, तो उसकी माँ ने आके मुझे खींचा, स्वामी जी मत उठाना वो सो रहा है। हमने कहा नहीं वो नहीं सो रहा है। स्वामी जी वो सो रहा है ना? नहीं वो नहीं सो रहा है। कैसे? मैंने देखो इस समय इसका देहात्म भाव नहीं है। बोले स्वामी जी प्लीज स्टॉप। देखो जो सो रहा है वो तुम्हारा पुत्र नहीं है, जगेगा माने जब देहात्म भाव होगा तब वो जाकर के तुम्हारा पुत्र होगा, फिर परेशानी खड़ा करेगा। जो सोता है वहां कोई भी नहीं होता, जब तक मैं है तब तक के नींद प्रारंभ नहीं होती, नींद में मैं नहीं रहता। जब नींद में कोई नहीं रहता तो अपने स्वरूप में कौन कहां से आएगा? इसीलिए इन रियलाइजेशन देर इज नो बडी लेफ्ट। ये यदि बात समझ में आ जाएगी तो व्यक्ति के दिमाग से ये निकल जाएगा मुझे रियलाइज होना है। देखो वेदांत कहता है मैं को मुक्त नहीं किया जा सकता, मैं से मुक्त होते हैं। कितनी सरल बात है। तो अखंडानंद पीयूष पूर्णे ब्रह्म महार्णवे न किंचिदत्र पश्यामि न शृणोमि न वेद्म्यहम् स्वात्मनैव सदानंद रूपेणास्मि विलक्षणः। यहां ना तो मैं कुछ देख रहा हूं ना सुन रहा हूं ना जानता हूं, केवल मैं ही मात्र हूं। देखो इस अनुभूति को समझने के लिए अपने गहरी नींद के अनुभूति का विश्लेषण करते रहना। नींद में हम जब प्रवेश करते हैं तब क्या होता है, वही आध्यात्मिक साधना है। तो सबकी ममता ताग बटोरी, हमने अपने आप को ममता से मुक्त कर लिया। देखो आज सुबह में मैं जब चाय पी रहा था तो बड़ा अच्छा विचार आया, जिस मैं के साथ ममता नहीं होती वो परमात्मा, जिस मैं के साथ ममता होती है वो जीवात्मा। देखो कितनी सरल बात है। मैं के साथ ममता तब होती है जब मैं परिच्छिन्न है, जब मैं परिपूर्ण है तो ममता नहीं होगी, मेरा नहीं होगा। इसीलिए मैं अरु मोर, मैं और मेरा, यही तो संसार है, यही माया है। कितनी सहज बात है। दिस कॉल्ड अ टी मेडिटेशन। इसीलिए पहली साधना है इस ममता का त्याग कर दे। ममता का त्याग कर दिए माने क्या? सब रिश्ते नाश्ते तोड़ दे? नो नो, तोड़ना छोड़ना कुछ नहीं, किसी को भी सीरियस मत लेना, जो नाटक है अपना करते रहो। देखो एक बार एक सिनेमा की एक्ट्रेस मुझे मिली और जब बात हो रही थी तो मुझे कह रही थी स्वामी जी मुझे कुछ बताइए स्पिरिचुअलिटी के बारे में। हमने कहा कि देखो
तुम्हारा हर क्षण स्पिरिचुअलिटी है, क्योंकि तुम क्या करते हो, नाटक करते हो, मैं तुमसे प्यार करती हूं, प्यार थोड़ी करते हो किसी से, यही तो स्पिरिचुअलिटी है। देखो हम फंस जाते दुनिया में, फंसो मत कहीं, फंसना माने ममता के साथ रिश्ता जोड़ देना, देखो यही मूल कारण है, ममता के साथ मूल जुड़ गया संसार शुरू हो गया। न किंचित अत्र पश्यामि न शृणोमि न वैद्यमि हम स्वात्मनैव सदानंद रूपेण अस्मि विलक्षणः, क्योंकि मैं इन सब से विलक्षण हूं। सबसे विलक्षण हूं माने जो गेय वस्तु है, जो वस्तु का ज्ञान है और जो जानने वाला है, त्रिपुटी जिसको कहते हैं, ज्ञाता ज्ञान और गेय, भोक्ता भोग और भोग्य, इन इस त्रिपुटी से जो विलक्षण है, विलक्षण माने विरुद्ध लक्षण वाला, तो विषय कैसे है, परिच्छिन्न है परिवर्तनशील है, मैं परिच्छिन्न नहीं परिवर्तनशील नहीं, उसके बाद अनुभूतियां कैसी है, वो भी थोड़े समय के लिए काल में अनित्य है, उसके बाद जो भोगने वाला है वो भोगता भी हमेशा वैसा नहीं रहता, तो इनसे विलक्षण जो है वह मैं हूं। और ये मुझे किसने बताया, नमो नमस्ते गुरवे महात्मने विमुक्त संगाय सदुत्तमाय नित्याद्वयानंद रस स्वरूपिणे भूमने सदा पार दयाम्बुधामने। कितना सुंदर कहते हैं, नमो नमस्ते गुरवे महात्मने, हे महाराज जी, हे गुरु महाराज, नमस्कार हो, नमस्कार हो। देखो इसमें क्या कहा, नमस्कार हो, मैं नमस्कार कर रहा हूं ये नहीं कहा, नमो नमस्ते गुरवे महात्मने। और कौन है गुरु महाराज, विमुक्त संगाय, ये किसी के साथ चिपके नहीं है, देखो शिष्यों की मंडली लेकर के नहीं जा रहे हैं, ये बहुत महत्व की बात है। यहां संसार को इकट्ठा कभी मत करना जीवन में, नहीं तो जैसे हर जगह में समझो कोई रोटरी क्लब है, तो हम पहुंच गए किसी शहर में, वाशिंगटन में पहुंच गए, तो हम देखेंगे वाशिंगटन में रोटरी क्लब के मेंबर कहाँ हो, कब मीटिंग होती है, उनसे फोन करेंगे, उनके पास जाके रहेंगे, तो क्या होगा, फ्री रहने को फ्री मिलेगा, खाने को फ्री मिलेगा। इसी प्रकार से हमारे स्वामी अखंडानंद जी के भक्तों ने उनको सजेशन दिया कि महाराज जी आपके भगत लोग पूरे विश्व में है, तो हम सोच रहे हैं उनकी एक डायरेक्टरी बनावे, तो वह हंस गए, पर इसीलिए ना, ताकि वहां जाओगे तो फ्री में रहने को मिलेगा। देखो अध्यात्म मंडली इकट्ठा करना नहीं होता, देखो तुम्हारा गुरु मेरा गुरु एक है, चलो दोनों मिलकर चाय पीते, पैसा तुम देना मैं चाय पीऊंगा। डोंट क्रिएट संसार, संसार का निर्माण करना यही बंधन का कार्य है। नमो नमस्ते गुरवे महात्मने विमुक्त संगाय सदुत्तमाय, ये जो महात्मा लोगों ने कैसे संसार निर्माण करते हैं, ये मेरे चाचा गुरु, ये मेरे दादा गुरु, ये मेरे मामा गुरु, ये गुरु माँ, ये गुरु दादी, अरे राम राम, मत करना ये धंधा, इसमें फंस जाओगे। दादा गुरु माने गुरुओं के दादा नारायण, विमुक्त संगाय सदुत्तमाय कहते हैं नित्याद्वयानंद रस स्वरूपिणे, और जो नित्य अपने अद्वयानंद में निष्ठावान है, ऐसे भूमने, जो भूमा है, जो ब्रह्म है, जो परमात्मा है, सदा अपार दयाम्बुधामने, और वो दया के सागर है, ऐसे गुरु महाराज के प्रति नमस्कार समर्पित किया। ध्यान से सुनना, नमस्कार का अर्थ होता है हम अपने मन को मिटा दे, न मनहा नमस्कार, मन को मिटा दे। मन को मिटाना कैसे है, जैसे लहर यदि समुद्र को नमस्कार करेगी तो लहर मिट जाती है, समुद्र बाकी बचा रहता है। समुद्र तो लहर बन सकता है,
लेकिन लहर कभी समुद्र नहीं बन सकती, उसको नष्ट ही होना पड़ेगा। इसी प्रकार से गुरु को नमस्कार करने का तात्पर्य है अपने मैं को मिटा दो। ध्यान से सुनना, हमने अपने को मैं को मिटाया तो इसका अर्थ क्या हो गया? इसका अर्थ हो गया हम दुखी होना बंद हो गए। दुख की मार केवल इस मैं पर ही पड़ती है। गहरी नींद में मैं नहीं होता। आप समझो खर्राटे मार रहे और आपके पत्नी ने गाली दी, आपको पता नहीं ये राक्षस कैसे मेरे जीवन में आया, और आप उसके साथ जुगलबंदी में खरखर कर रहे हो, तो आपको वहां अपमान नहीं फील होगा। और जागृत अवस्था में कहो कुछ छोटी बात, एकदम अपमान फील होगा। क्यों? कि वहां मैं है। देखो अध्यात्म का यही तात्पर्य है, जो मान अपमान के परे है। भगवद गीता छठवां अध्याय, जितात्मनः प्रशांतस्य परमात्मा समाहितः शीतोष्ण सुख दुखेशु तथा मानापमानयोहो, मान अपमानयोहो प्रशांतस्य परमात्मा समाहितः। उसको परमात्मा की उपलब्धि हो गई है जिसके लिए मान अपमान समान है। देखो पानी को समुद्र कहो तो पानी अपने को आदर युक्त नहीं समझता, पानी को गटर कहो तो अपने को अपवित्र नहीं समझता। देखो यह केवल औपाधिक परिच्छिन्नता है। इसीलिए भूमने सदा पार अपार दयाम्बु धामने, यत कटाक्षा शशि सांद्र चंद्रिका पात धूत भवता पजश्रमः, प्राप्तवान अहम अखंड वैभवानंद आत्म पदम अक्षय क्षणात्। जिनके कटाक्ष मात्र से शशि चंद्र चंद्रिका पात धूत भवतापज श्रमहा, जिसके एक नजर से एक कटाक्ष मात्र से यह जो भवसागर या भवताप है, इस भवताप के गर्मी से जिसकी चंद्रमा जैसी शीतल करने वाली दृष्टि हम पर पड़ी, वो प्राप्तवान अहम, वो मुझे प्राप्त हो गया है। और वो क्या है? अखंड वैभवानंद, यह जो अखंड आनंद का वैभव है, और जो अक्षयम पदम, जो अक्षय पद है, एक क्षण में मुझे प्राप्त हो गया। ध्यान से सुनना संतो, हम जाके समझो सीखते हैं पानी में तैरना, तो गुरु महाराज के साथ गए पानी में तैरने के लिए। वो हमको बताता है ये ऐसा करना वैसा करना, नाक बंद कर लेना, पानी के नीचे नहीं जाना, और ऐसा हाथ मारो ऐसी टांग मारो, सब बता रहा। और आप उसके अनुसार कर रहे कर रहे कर रहे, आपको तैरना आ गया, किस क्षण आ गया आपको भी पता नहीं चलेगा। आ गया तैरना, कितने समय में आया, कौन सी मुहूर्त में आपने तैरना सीखा, नहीं। फिर कैसे पता चलेगा? जब ऐसा कोई समय आया कि आप पानी में पड़े या गए तैरने के लिए स्विमिंग पूल में, और आपके जो ट्यूटर है वो नहीं आए, तो फिर भी आपने सोचा जरा ट्राई करते हैं अकेले थोड़े हल्के हल्के पानी में, और गए, और वहां जब बिना ट्यूटर के तैरने लगे, अरे मुझे तो आ गया। इसी प्रकार से जीवन में किसी के शेल्टर में रहना ये परावलंबन है, अपने स्वातंत्र को पहचान। देखो आखिर में जाकर के इस ग्रंथ में आएगा, उसके पश्चात गुरु महाराज अपने रास्ते से गए, शिष्य महाराज अपने रास्ते से गए। वेदांत का गुरु शिष्य को रस्सी से बांध के नहीं रखता। यू आर फ्री। देखो नहीं तो यदि तुम किसी दूसरे के पास जाओगे सत्संग सुनने का, तो मेरा क्या होगा शिष्य? नहीं, एकदम खुल्लम खुल्ला है, तब जाकर के ये निष्ठा दृढ़ होती है, नहीं तो व्यक्ति इसी में फंस जाता है। धन्योहम कृतकृत्योहम विमुक्तोहम भवग्रहान नित्यानंद स्वरूपोहम पूर्णोहम तद अनुग्रहान। मैं धन्य हो गया हूं, कृतकृत्य हो गया हूं। देखो धन्य किसको कहते हैं, एक एक उदाहरण से बताएं।
समझो आप विवेकानंद जी के माता के पास चले गए, कल्पना करो, मरने की जरूरत नहीं, आप उनके पास चले गए, आप क्या बात करोगे उनसे? क्या मां आपका लड़का उसने मेरे पूरे जीवन को बदल दिया, और मेरे ही नहीं पूरे विश्व में सबके प्रति वो इतना आदर्श की मूर्ति खड़ा हो गया है, हजारों करोड़ों लोगों को उससे प्रेरणा मिलती है, ऐसी जब बात वो मां सुनेगी अपने बेटे के बारे में, तब उसको जो अनुभव होता है उसको कह दे धन्योहम। उसको कहते धन्य, धन्योहम माने कारण क्या, कृतकृत्योहम, जो करना था कर लिया, अब कुछ करना बाकी नहीं है। देखो माने क्या करना था, इसी जीवन में हमारे माध्यम से परमात्मा को प्रकट होने का मौका देना था, वो तो प्रकट होने के लिए तरस रहा है, उसके पास हाथ नहीं, पैर नहीं, मुंह नहीं, जबान नहीं, मन नहीं, बुद्धि नहीं, इंद्रिय नहीं, कुछ भी नहीं है, अपाणिपादो, कुछ नहीं उसके पास। जब वो बोलना चाहता है तो हमारी जो वाणी है आत्मश्लाघा और परनिंदा में इतनी बिजी है कि परमात्मा को बोलने नहीं देते, हमारे हाथ स्वार्थ में ऐसे लगे हुए हैं कि परमात्मा को प्रकट होने ही नहीं देंगे। परमात्मा का प्राकट्य निस्वार्थ रूप से साधना, देखो संतो, इसीलिए धन्योहम कृतकृत्योहम। अब जीवन कृतकृत्य हो गया, देर आर नो लूज एंड्स लेफ्ट इन लाइफ, ये बहुत महत्व की बात है। हम अभी गए थे वाराणसी, तो हर जगह हमारा वही नियम है, निकलते समय हम पूरा जितना वहां का काम होता है रात को 2 बजे 4 बजे पूरा करके निकलते हैं। तो उन्होंने हमारे मित्र ने कहा स्वामी जी आप ऐसा क्यों करते हो? हमने कहा देखो एक सरल बात है, नेवर लीव लूज एंड्स इन योर लाइफ, जहां का काम वहां पूरा होना चाहिए, नहीं तो वो इतना इकट्ठा हो जाता है और फिर आदमी अपने ही आलस के नीचे दब जाता है। उस दिन का उसी दिन खत्म करो, टेबल शुड बी क्लीन। नहीं हमारा टेबल इसलिए भरा रहता है कि बहुत काम है, नहीं आप आलसी हो, इट शुड बी क्लीन। किचन काम हो गया एकदम साफ सुथरा होना चाहिए, नहीं तो सब बर्तन पड़े हुए हैं और वहां मक्खी आ रही है, क्या काम वाली नहीं आया, तुम कौन हो फिर? देखो जीवन में कैसा सौंदर्य ये होता है, ये अध्यात्म है। देखो इसीलिए जो माताएं है ना, उनका पति यदि नहीं आया, एक आध दिन लेट आया तो कोई फर्क नहीं पड़ता, काम वाली नहीं आई तो ये काम से गए। देखो इसीलिए धन्योहम कृतकृत्योहम विमुक्तोहम भवग्रहात्, अब मैं मुक्त हो गया हूं। किसे? भवग्रहात्, यह संसार रूपी जो मगरमच्छ है इससे मैं मुक्त हो गया हूं। मुक्ति क्या है? भव माने बनना, अब मुझे कुछ बनना नहीं है। बचपन से हम लोग भव सागर में, माने क्या है, बचपन से बनने में लगे हुए हैं। मैं बड़ा बनूंगा, फिर क्या करोगे, फिर मैं पढ़ाई करूंगा, फिर क्या करोगे, फिर मैं पॉलिटिक्स में जाऊंगा, फिर क्या करोगे, फिर मैं एमएलए बनूंगा, फिर क्या करोगे, फिर मैं एमपी बनूंगा, फिर क्या करोगे, फिर मैं पीएम बनूंगा। ये बनने का कोई अंत नहीं है, भवसागर यही है, जो है उसी में निष्ठावान होकर के रहे। तो विमुक्त होम भवग्रहान नित्यानंद स्वरूप हो हम, क्यों मुझे कुछ बनना नहीं है? क्योंकि मैंने अपने आनंद स्वरूप को पहचान लिया है, और वो कैसा है? पूर्ण हो हम, अब मुझ में कोई कमी नहीं, पूर्णता आ गई है। और तव अनुग्रहान, ये केवल आपके अनुग्रह से गुरु महाराज, इसीलिए धन्यो हम कृतकृत्यो हम। देखो मनुष्य को अच्छाई का जितना अभिमान होता है उतना बुराई का नहीं होता।
मनुष्य को अच्छाई का इतना जबरदस्त अभिमान होता है, सबका भला करने का रोग, देखो इसका भला उसका भला कर, अपना सत्यानाश कर लिया, तसल्ली नहीं, अब दुनिया का करो। असंगोहम अनंगोहम अलिंगोहम हम अभंगुरहा प्रशांतोहम अनंतोहम अतांतोहम चिरंतनहा। तो अब ये विद्यार्थी जिसने स्वरूप को पहचान लिया, असंगोहम अनंगोहम, अब मेरा किसी के साथ कोई संबंध नहीं, कारण क्या, दूसरा कोई है ही नहीं। देखो कोई दूसरा हो तो संबंध हो ना, उसी प्रकार से अनंगोहम, मुझे कोई अंग इत्यादि नहीं, अलिंगोहम, मेरा कोई लिंग नहीं है, और मैं कभी नष्ट नहीं होता, प्रशांत हूं, मान अपमान के परे हूं, अनंत हूं, यही मेरा स्वरूप है, और मुझ में कोई इच्छाएं और किसी प्रकार की कोई बात नहीं है, यही मेरा स्वरूप है। इस अनुभूति में रहने से मैं प्रकट नहीं होता। जैसे आप बैठे हो और आपके दिमाग में है कि मेडिटेशन के बाद उपमा बनाना है, तो क्या मेडिटेशन होगा, प्याज कैसे काटे, लंबी काटे कि छोटी काटे। साउथ इंडिया में तो लंबी काटते, लेकिन नॉर्थ इंडिया में छोटी काटते, क्या हो रहा है, मेडिटेशन, क्योंकि कुछ करना है, ये करने का रोग निकाल डालो। जहां कुछ करने का संकल्प आया वह व्यक्तित्व पैदा हो गया, करने वाला मैं पैदा हो गया। अकर्ता हम अभोक्ता हम अविकारो अहम अविक्रियः शुद्ध बोध स्वरूपो हम केवलो हम सदाशिवः। ये सब के सब जो मंत्र है ना, ये उपनिषदों में इसका रेफरेंस आता है। तो अकर्ता हम, मैं करता नहीं हूं, देखो सब कुछ प्रकृति में हो रहा है। भगवान से भगवद गीता में कहते प्रकृते क्रियमाणानि गुणे कर्माणि सर्वशः अहंकार विमूढ़ात्मा कर्ता अहम इति मन्यते। सबका सब प्रकृति के गुणों में हो रहा है, गुणा गुणेषु वर्तन्ते इति मत्वा न सज्जते। विषय जो है वो तमोगुण का कार्य है, इनको ग्रहण करने वाली जो ज्ञानेन्द्रिय है वो सत्वगुण का कार्य है, और इनको प्राप्त करने के लिए जो प्रयत्न है वो रजोगुण का कार्य है। तो जितने भी भोग है ये तीन गुणों का खेल चल रहा है, इसमें मैं को कहीं स्थान नहीं है, लेकिन अहंकार विमूढ़ात्मा कर्ता अहम इति मन्यते, मैंने ये किया है। तो यह जो कर्तृत्वाभिमान जिससे निकल गया है, अकर्ता हम, अब यदि मैं करता नहीं तो भोगता भी नहीं, तो ना तो मैं करता हूं ना भोगता हूं, और इसीलिए अविकारो हम, मुझ में कोई भी विकार नहीं है सुख दुख इत्यादि के, कारण की अविक्रिया, मैं कोई भी क्रिया नहीं कर रहा हूं, ये सब कुछ हो रहा है। करने और होने का फर्क यदि आपके हृदय में उतर गया तो आप मेडिटेशन करना बंद करोगे और मेडिटेशन होने लगेगा। जैसे प्राणायाम करते हैं और सांस लेना होता है, इसीलिए प्राणायाम करो तो नाक टूट जाएगी, लेकिन सांस लेने से नाक नहीं टूटती, थकावट भी नहीं आती, क्योंकि वहां मैं पैदा नहीं होता, अविक्रिया शुद्ध बोध स्वरूपो हम, क्योंकि मैं शुद्ध बोध, जिस बोध में कोई भोक्ता भोग्य भोग कर्ता कर्म क्रिया इत्यादि नहीं है, फिर क्या है, केवलो हम, केवल माने जिसमें सजातीय विजातीय स्वगत भेद इनका पूर्ण अभाव है, ऐसे सदा शिवहा हमेशा मैं वही शुद्ध पवित्र परमात्मा स्वरूप हूं। दुर्दृश्य विवेक में छह समाधियों का वर्णन आता है। ये छह समाधियां दो आधार को लेकर के बताई गई है। आधार है जगत, जगत क्या है, नाम रूप को जगत कहते हैं,
तो एक दृश्यानुविद्ध सविकल्प दृश्यानुविद्ध निर्विकल्प समाधि और दूसरी है शब्दानुविद्ध सविकल्प समाधि और शब्दानुविद्ध निर्विकल्प समाधि और बहिर अंतर, इस प्रकार से छह समाधियां हो गई। तो इसमें दृश्यानुविद्ध बहिः समाधि उसका वर्णन आता है कि जगत के दृश्य को आप देख रहे हो, जगत में व्यवहार कर रहे हो, लेकिन जगत की कोई भी वस्तु का प्रभाव आप पर नहीं पड़ रहा है, तो आप दृश्यानुविद्ध बहिः समाधि में बैठे हो। मन पर संस्कार निर्माण नहीं हो रहे। फिर अंतर दृश्यानुविद्ध समाधि, उसमें आप शांत बैठे हो और मन में अच्छे बुरे विचार आ रहे हैं, लेकिन मन के किसी भी वृत्ति का प्रभाव आप पर नहीं है, क्योंकि आप उन वृत्तियों के साथ तादात्म्य करने से इनकार कर रहे हो। अच्छा विचार आया, बुरा विचार आया, अपने को क्या है? ये हो गई दृश्यानुविद्ध बहि और अंतर समाधि। और ये अभ्यास करने से मन निवात स्थिपवत चित्तम, उस समय हमारा मन जैसे कोई दीपक हो और एक कोने में रखा हो जहां कोई हवा नहीं जाती तो कैसा स्थिर रहेगा, ऐसा उस संत का मन जगत में व्यवहार करते समय भी एकदम स्थिर शांत रहता है। ये होने लग जाता है, ये करना नहीं पड़ता, समझदारी से दृश्यानुविद्ध। अब शब्दानुविद्ध समाधि कहते हैं, शब्दानुविद्ध समाधि का यहां अभ्यास हो रहा है, जहां कहते हैं जो पहले जो हम नहीं है उससे अलग हो गए और फिर जो हम है उसको असर्ट कर रहे हैं। तो फिर हम क्या है? असंगो हम, असंगो हम, अकर्ता हम, अभोक्ता हम, अविकारो अहम, अक्रियः, शुद्ध बोध स्वरूपो हम, केवलो हम सदाशिवः। तो ये शब्द के द्वारा हम अपने होने को असर्ट कर रहे हैं। तो दो बातें हो गई, जो हम नहीं है उससे अलग हो गए, जो हम है उसमें निष्ठावान हो रहे हैं। इन दोनों को मिला करके समाधि का अभ्यास होता है और यह अभ्यास 24 घंटे में चलता है। देखो, समझो आप बैठे, दुनिया भर के विचार आए, खिचर खिचर चल रहा है और सडनली आपको याद आता है, अरे मैं क्यों खामोखान विचार कर रहा हूं, फिर गाने शुरू कर दो, भजन शुरू कर दो, भगवान का नाम, जप, कुछ भी, तुरंत उस विचार की श्रृंखला को तोड़ दिया और फिर अपना बैलेंस बैक। और यह अभ्यास करते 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 मन सहज ही अपने आप में रहने लग जाता है। इसीलिए हम लोगों का जो अंदर अंडरस्टैंडिंग है अध्यात्म का, आधा घंटा मेडिटेशन, बाकी का फ्रस्ट्रेशन, ऐसे नहीं होता। द्रष्टु वक्तु श्रोतु वक्तुर कर्तु भोक्तुर विभिन्न एवाहम, नित्य निरंतर निरंतर निष्क्रिय निस्सीम असंग पूर्ण बोधात्मा। मैं इनसे अलग हूं, द्रष्टु देखने वाला, श्रोतु सुनने वाला, वक्तु बोलने वाला, कर्तु करने वाला, भोक्तु भोगने वाला, इन सबसे विभिन्न एवाहम। ये जितने भी व्यक्तित्व है सभी व्यक्तित्व से अपने आप को हटा दो। ये कैसा होगा मालूम है? जैसे मैं पुत्र से अलग हूं, मैं पति से अलग हूं, मैं पिता से अलग हूं, तो फिर मैं कौन हूं? मैं आदमी हूं। जहां हमको ये स्मरण बना रहे कि मैं आदमी हूं, तो पिताजी के कारण दुखी नहीं होगे, पत्नी के कारण दुखी नहीं होगे, पुत्र के कारण दुखी नहीं होगे। और दुखी होने वाले ये तीन हैं, पुत्र, पति और पिता, और ये तीनों की कोई सत्ता नहीं है।
ये रोज के अपने जीवन का अनुभव देखो महाराज। एक लड़की मुझे मिली, बोले स्वामी जी मुझे ये समझ में नहीं आ रहा कि मैं अपने माँ को कैसे समझाऊं, क्या समझाना है। पहले माँ को समझाते नहीं, वो बोलती है सुन लेना। बोले नहीं, उसी का प्रश्न है। उसका प्रश्न ये है कि बेटा तुमने शादी कर ली तो सौभाग्यवती हो गई थी, हाँ, आप डाइवोर्स कर लिया, आप सौभाग्यवती नहीं हो लेकिन विधवा भी नहीं हो, क्योंकि वो आदमी अभी जिंदा है। अब तुम कौन हो? तो मैं उसको क्या उत्तर दूं? उसको बोलूं मैं ब्रह्म हूं। फिर दूसरी बार प्रश्न नहीं पूछेगी, ब्रह्म के बारे में कोई प्रश्न नहीं पूछता। अब कितनी सच बात है, पहले शादी करी तो पत्नी बनी, अब डाइवोर्स किया तो पत्नी नहीं है लेकिन विधवा भी तो नहीं है ना। पत्नी होते हुए पति हो तो सौभाग्यवती, पत्नी होते हुए पति नहीं हो तो विधवा। लेकिन ये पति है लेकिन वो उसके साथ नहीं रहती, डाइवोर्स है, तो कौन है? देखो ये धर्मशास्त्र का प्रश्न है। देखो संतो, इसीलिए ये जो दुखी होने वाले कार्टून होते हैं ना, पति पत्नी माँ बाप भाई बहन सास बहू, जिनकी कहीं सत्ता नहीं है वो दुखी हो रहे हैं। आप देखो छोटे बच्चे, कई बार मुझे किसी ने एक व्हाट्सएप भेजा था और वहां ऐसे कहीं से लाइट आ रही थी और उस बच्चे ने अपनी परछाई को देखा और वो डर रहा था, ये परछाई मेरे पीछे आ रही, चिल्ला रहा था देखो क्या है क्या है क्या है। और जैसे वो गिर गया वो परछाई भी गिर गई, उठा और दौड़ने, वो भी दौड़ने लग गई, इतना रोने लग गया, उसने उस परछाई को सत्य माना था। इसलिए इसी प्रकार से आदमी के पत्नी रूपी दर्पण में, दर्पण ने आदमी के पत्नी रूपी दीवाल में पड़े हुए परछाई को पति कहते हैं। देखो संतो, इस सब चीजों से अपने आप को बचाओ, इसको कहते हैं ध्यान देना। नहीं तो प्राणायाम करो, आधे घंटे बैठो और कल्पना के साम्राज्य में रहो। देखो एक अम्मा मुझे बोली, स्वामी जी आप तो मुझे जानते हैं, मेरा मन शांत क्यों नहीं रहता? हमने कहा देखो अम्मा, यू आर टॉर्न इन टू टाइप्स ऑफ लाइफस्टाइल, अपने आप को एकत्रित करो, तुम अंदर से कुछ और हो बाहर कुछ और दिखाती हो, इसीलिए टीयरिंग चल रहा है। अंदर बाहर एक हो जाओ, कोई समस्या नहीं रहेगी। तुमको इकोनॉमिक सिक्योरिटी का बहुत ख्याल है और भगवान की भक्ति करती हो। भगवान का भक्त तब पैदा होता है जब योगक्षेमं वहाम्यहम्, इस तत्व को ग्रहण किया है तब। हमारा इतना बैंक बैलेंस होना चाहिए, इतने मकान होने चाहिए, ऐसी कार होनी चाहिए, इतने नौकर होने चाहिए, ये तुम्हारा जीवन है और भगत बनना चाहती हो, डबल स्टैंडर्ड नहीं चलता। इसलिए दृष्टु श्रोतु वक्तु कर्तु भोक्तु विभिन्न एवाहम, नित्य निरंतर अनिष्क्रिय, कुछ करना नहीं। इसीलिए हमने आपको बताया था स्पिरिचुअल प्रैक्टिस इज अनडूइंग, नॉट डूइंग एनीथिंग, बहुत कर लिया है, आप सब करना बंद कर दो। देखो इसको साधना कहते हैं। जैसे आप जप कर रहे हो, अच्छी बात है, एक आध दिन जानबूझ करके जप नहीं करना, तब देखो मन की स्थिति क्या है। समझो आप उपवास करते हो एकादशी का, अच्छी बात है, एक दिन जानबूझ के नहीं करना, आज एकादशी उपवास नहीं करेंगे, मत करो, तब देखो मन की स्थिति क्या है। मन अनेक प्रकार के आदतों का गुलाम हो जाता है, या आदतों में रहना यही तो संसार है, इससे निकलना है।
कहीं भी हमारा ये जो अहंकार है, ईगो है, ये ईगो का आपको उदाहरण देना हो तो बेस्ट उदाहरण हमको सामने आता है वो है घर की मक्खी, जिसको मस्का डोमेस्टिका कहते हैं। ये घर की मक्खी कैसी है, भगवान का प्रसाद रहे तो उस पर जाके बैठेगी, गंदगी है उस पर जाके बैठेगी, फूल है उस पर जाके बैठेगी, उसको कोई विवेक नहीं है कहां जाके बैठे। इसी प्रकार से ये जो अहंकार की मक्खी है, अच्छाई का भी अहंकार, बुराई का भी अहंकार। हम किसी के घर गए थे, उसने कहा स्वामी जी मुझे आने में लेट हो गया, बच्चों ने परेशान तो नहीं किया? हमने कहा उस समय तो नहीं किया था, लेकिन अब आपके आने से मैं परेशान हो रहा हूं। स्वामी जी बच्चों को पता है मैं जब घर में आता हूं पिन ड्रॉप साइलेंस चाहिए, सब डरते हैं। अब ये लोग मुझसे डरते हैं कोई अच्छी बात है? बाप ऐसा चाहिए कि घर जब पिताजी आ जाए तो सब छोड़ छाड़ करके अल्सेशियन के जैसे उस पर कूद पड़े, तब उसको कहते पिताजी। ये तो घर में आ गया, अरे यार हिटलर आ रहा है, चुप बैठो। ये कोई बाप है? ये बाप रे बाप है। देखो इसीलिए संतो, मनुष्य को बुराई का भी अभिमान है, अपने गुस्से का अभिमान है, अच्छाई का अभिमान है, अमीरी का अभिमान है, दारिद्र्य का भी अभिमान होता है। हम आपके जैसे थोड़ी है, हम तो पैदल चलने वाले, हो गया अभिमान। ये अभिमान की मक्खी कहीं भी बैठ जाती है। इसीलिए नित्य निरंतर निष्क्रिय निस्सीम असंग पूर्ण बोधात्मा, जिसकी कोई सीमा नहीं है, अनंत पूर्ण बोधात्मा। पूर्ण बोधात्मा माने जिस अनुभूति में किसी भी प्रकार के भोक्ता भोग्य भोग यह त्रिपुटी नहीं है, वह मेरा स्वरूप है। ना हम इदम ना हम अदहा अपि उभयोः अवभासकः परम शुद्धम बाह्यांतर शून्यम पूर्णम ब्रह्मा द्वितीयमेवाहम्। न अहम इदम न अहम अदहा, ना तो मैं ये हूं ना तो वो हूं। देखो प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष, परोक्ष अपरोक्ष, व्यक्त अव्यक्त, स्थूल सूक्ष्म, ये सब के सब इसमें भाव आ गए। क्योंकि मैं इन दोनों को प्रकाशित करने वाला हूं, माने मैं कारण और कार्य दोनों को प्रकाशित करके इस कार्य कारण के परे हूं। देखो कार्य कारण के यदि हम परे है तो किसी के भी कारण को ढूंढने की आवश्यकता ही नहीं। इसीलिए बुद्धि हमको दुनिया में बांध के रखती है कार्य कारण में फंसा करके, किसी का कोई कारण नहीं, ऐसा क्यों, ऐसा ही होता है। देखो ये चिंतन की बात है, कभी भी हमने ये नहीं पूछा कि अग्नि गर्म क्यों है, पूछा नहीं कभी, स्वीकार कर लिया। बाद में विचार करते हैं अग्नि के साथ कैसा व्यवहार करना है। इसी प्रकार से ये मत पूछो मेरी पत्नी ऐसी क्यों है, हाँ ये ऐसी चोदी है, अब उस पर विचार करो उसके साथ कैसा व्यवहार करना है। तो ऐसे व्यवहार करो कि उसको खुश रखो और अपना काम कर लो, बुरा हो गया। झगड़ा करने से आज तक किसी का कुछ भला नहीं हुआ है। देखो महाराज अपने आप को संभाल लो, जब तक रहना है तब तक मौज में रहो। और इसके लिए हमने जो आपको दूसरा सिद्धांत बताया था, हम इस दुनिया में एक वैकेशन पर आए हैं। देखो जो आदमी वैकेशन पर जाता है वहां जाके झगड़ा नहीं करता किसी से, मालूम है दो चार दिन रह के निकल जाना है, काहे को झगड़ा करे। कोई कोई महाभाग होते हैं, एक सज्जन की बात बताऊं आपको, कहां की बात है ये, वैष्णो देवी की, हम थे वहां देख रहे थे। एक सज्जन सबके साथ लाइनों में खड़े हैं और उनका साथ उसका दूसरा कोई एक था उनका फ्रेंड या उसको किसी ने पहचाना, अरे गुप्ता जी तुम यहां क्या कर रहे हैं? बोले भाई दर्शन के लिए खड़े हैं। बोले चल चल मेरे साथ, मैं तुमको ले जाता हूं शॉर्टकट से। तो बोले मैं तो अकेला नहीं, मेरे साथ मेरे ये भी है। बोले इनको भी ले लो, क्या बात है। वहां गए
दर्शन करने के लिए, वहां के वॉचमैन ने जो भी इंचार्ज था, नहीं कोई नहीं आएगा यार, चलो हटो, सब लोग लाइन में खड़े। आप दोनों में प्रेस्टीज इश्यू हो गए। ये कहता कैसे नहीं जाने देते, बोले मैं देखता हूं कैसे जाता है। और ये मित्र गुप्ता जी और उनके फ्रेंड दोनों देख रहे। फाइनली उसको नहीं जाने दिया। इनको ऐसा गुस्सा आया, जहां मैं नहीं दर्शन करता मत करो। Who called you? देखो इस दुनिया में बहुत महत्व की बात है, ये समझ लो। आवश्यकता अपनी है, भगवान को हमारी आवश्यकता नहीं, हमको भगवान की आवश्यकता है। दुनिया की आवश्यकता हमको है, दुनिया को हमारी आवश्यकता नहीं है। बच्चों को हमारी आवश्यकता नहीं है, हमको बच्चों की आवश्यकता है। बुढ़ापे में जाकर के देखो कैसे माँ बाप तरसते बच्चों के लिए, बचपन में भी तरसते थे, लेकिन इनको लगता है हमने इतना किया बच्चों के लिए, कोई किसी के लिए कुछ नहीं करता। ये सिद्धांतों को पकड़ लो, जो भी हम करते हैं वो अपनी आवश्यकता से करते हैं। जब अपनी आवश्यकता है ये याद रखो, तो जीवन में अपने आप नम्रता आ जाती है, मिठास आ जाती है। यहां मालिक बन करके मत रहो। देखो जो हम कहते आई एम द चीफ सेवक, अरे सेवक भी कभी चीफ होता है, और फिर चीफ सेवक के लिए कार नहीं भेजी। देखो इसीलिए यह जो चक्कर है इससे अपने आप को बचाओ। यह कार्य कारण के परे है, परम शुद्धम और बाह्य अभ्यंतर शून्यम। और अगली महत्व की बात, संसार प्रारंभ होता है इस कल्पना से, जिस कल्पना में अंदर और बाहर इस अनुभूति को सत्य माना है, वहां से संसार प्रारंभ होता है। अब देखो हमारा इस समय का अनुभव क्या है, मैं देह के अंदर हूं और बाकी सब देह के बाहर है, संसार शुरू। और जब हमारा देह के साथ तादात्म्य खत्म हो गया, गहरी नींद में खर्राटे मार रहे हैं, उस समय हम देह के अंदर है कि बाहर है, कुछ नहीं। तो ये अंदर बाहर का भेद खत्म हो गया, संसार गायब। उसी को कहते निर्विकल्प समाधि। इसीलिए हम पहली बात जो आपको बताते हैं, ध्यान के अभ्यास में सबसे पहला जो स्टेशन है वो देहात्म भाव की निवृत्ति। देहात्म भाव की निवृत्ति यदि हो गई तो अंदर बाहर का चक्कर खत्म हो जाता है। इस समय केवल होने का भान मात्र है। और देहात्म भाव के निवृत्ति के लक्षण क्या है, मन में किसी भी प्रकार के विचारों का प्रभाव धीरे धीरे घटता जाता है और अंतिम शांत हो जाता है। ये विचार इसी के कारण आते हैं कि देह के साथ तादात्म्य किया है। भगवद गीता के 8वें अध्याय में अर्जुन प्रश्न पूछता है, कर्म किसको कहते हैं, किम कर्मम किम अध्यात्मम। उसमें भगवान कृष्ण कहते हैं, भूत भावोद्भव करहा विसर्ग कर्म संजितम। कर्म किसको कहते हैं, भूत भाव विसर्गहा। जैसे गंगा जी गंगोत्री से या गोमुख से निकलती है और एक दिशा में बह रही है, यह कर्म है। अब ये गंगा जी जब बह रही है तो इस बहाव में कहीं कहीं भौरे आ जाते हैं, और उस भौरों में यदि कोई लकड़ी या कोई भी वस्तु पानी से बहते आ रही हो और उस भौरे में फंसी, तो भौरे में क्या होता है, सेंट्रीपिटल फोर्स, उसके कारण वो वस्तु भौरे में नीचे खींची जाती है और बड़ी दुखी होती है, और वहीं हमेशा नहीं रहेगी,
फिर वहां से भगवान की दया से निकल गई और फिर आगे जा रही है और फिर दूसरा भौरा आया, फिर उसमें खींच गई नीचे। ये अपने में घटाओ, जन्म से लेकर के मृत्यु तक हमारे जीवन की नदी एक दिशा में बह रही है और इस नदी में, इस जीवन की नदी में अब हम जो है, पहला भौरा आया, अभी तो मैं जवान हूं, जवानी का भौरा आया, उसमें खींच लिया और सब उल्टी सीधी बातें शुरू हो गई, वहां से निकल गए। दूसरा भौरा आया, व्हाट ए लाइफ विदाउट ए वाइफ, शादी कर गए फिर भौरे में फंस गए, गुनगुना रहे भौरे। फिर फंस गए और फिर वहां से निकले, धक्के खाए 2-4-10 साल वहां से निकले, फिर आगे आए, फिर भौरा आया, क्या बाप बन गए। देखो फिर उसमें खींचे रख गए, फिर आगे चले गए, फिर आप ससुर बन गए। कितने भौरों में फंसे और ये जो जीवन की नदी है एक दिशा में चल रही है, ध्यान से सुनना, भौरे में जब जाते हैं तब पानी की गति अपने तरफ होती है, सेल्फिश होती है, दबाती है नीचे, लेकिन जो जीवन की गति है एक दिशा में है। देखो यही अध्यात्म है, समझ लो, कहीं भौरे में फंस न जाए, अपनी यात्रा जहां से शुरू हो रही है वही समाप्त होनी है। हर एक नदी समुद्र से उद्गम प्राप्त करती है और जब तक के वो समुद्र में नहीं पहुंचती तब तक के नदी को शांति नहीं मिलती। इसी प्रकार से जहां से हम आए हैं वही पहुंच जाना है और इस प्रवाह में ईश्वर के अनुग्रह से, गुरु की कृपा से और अपनी कृपा से एक दिन क्लिक हो जाता है कि जिसको मैं ढूंढता था गली गली वो दिल के अंदर मिली। आपके देह का आकार, आपके मन से अस्पष्ट हो रहा है। अपना यह जो होना है, इस होने में अंतर बहिर, अंदर और बाहर, इस कल्पना को हम मिटा रहे हैं। यह
इस जीवन के नदी का एक दिशा में चलने वाला प्रवाह है। और जब यह नदी परमात्मा में मिल जाती है तो पानी की एक दिशा में होने वाली गति समाप्त हो गई और फिर समुद्र के जैसे आनंदाचे डोही आनंद तरंग। इस आनंद में आनंदित व्यक्ति नहीं जन्म लेता, इसीलिए ध्यान के अभ्यास में देहात्म भाव की निवृत्ति ये पहला लक्ष्य हो। नहीं तो इसी में फंसे रहोगे, मुझे लाइट दिखाता अंधकार दिखाता और फिर बीच में बिजली कड़की थी, फिर बांसुरी सुनने को आई थी, फिर सायरन बजा था, कुछ नहीं होने वाला। ये सब मन के विकार है। देखो इसीलिए कहते हैं बाह्याभ्यंतर शून्यम पूर्णम ब्रह्म अद्वितीयमेवाहम। जब अंदर बाहर की बात है तब उसमें दो निर्माण हो गए, जब अंदर बाहर नहीं है तो एक अमेवा द्वितीयम। इस हॉल का ध्यान रखेंगे हम, ध्यान हॉल के अंदर है और गाड़ी बाहर है, और यदि इस हॉल के दीवारों को हटा दो तो अंदर बाहर का गायब हो गया भेद। इसी प्रकार से देहात्म भाव के दीवार को गिरा दो तो एक ही तत्व है, वही अपना स्वरूप है और उसी को आत्म रूप से पहचानना, यही आध्यात्मिक साधना है। इसके पश्चात का भाग कर लेंगे। ओम पूर्णमदः पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते। ओम शांति शांति शांति। हरिः ओम। श्री गुरुभ्यो नमः। हरिः ओम।